अस्सलाम वालेकुम साथियों, इस वीडियो में हम आपको खुश्क खांसी का इलाज और उसका परहेज़ बताने जा रहे हैं। तो वीडियो आखिर तक देखिए और ज़रूर से फ़ायदा उठाइए। जैसा कि आपको मालूम है, बदलते मौसम के साथ मुख्तलिफ बीमारियां भी जन्म लेना शुरू कर देती हैं। खुश्क खांसी निज़ाम तनफ़ुस में पैदा होने वाले किसी नुक्स के सबब होती है। गले की खराबी, हलक की सोजिश या सांस की नाली में एक मामूली सा इन्फेक्शन भी खुश्क खांसी का सबब बनता है। खुश्क खांसी का बर वक्त इलाज ज़रूरी है, वरना यह ख़तरनाक सूरत इख्तियार कर सकती है। चंद देसी टोटकों से इसका इलाज मुमकिन है। तो देखते हैं खांसी में परहेज़ किन किन चीज़ों का करना चाहिए। तो ठंडे पानी और सॉफ्ट ड्रिंक से परहेज़ लाजमी करें। दूसरा ये कि दूध, दही और पनीर खांसी में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ठीक है जी, इनसे भी आपने परहेज़ करना है। इसी तरह आप खुश्क खांसी में तेल में तली हुई अशिया से परहेज़ करें। जितनी भी अशिया हैं जो तेल में बनी हुई हों, उनसे भी परहेज़ करें। ठीक है। इसी तरह पालक कड़ी और मछली के इस्तेमाल से परहेज़ करें। इसी तरह आप सिगरेट जो हालत आम में इस्तेमाल करते हैं या ख़ास तौर पर खांसी के दौरान बिल्कुल ही इस्तेमाल ना करें, ये बहुत ही नुकसानदेह है। अच्छा, खुश्क खांसी का इलाज देखते हैं, वो भी देसी इलाज। तो देखें, 6 बादाम रात भर के लिए पानी में भिगो दें। ठीक है। सुबह छिलका उतार के इसमें मक्खन और चीनी मिला के आमेज़ा बना लें। खुश्क खांसी में निहायत फ़ायदेमंद है ये चीज़। इसी तरह दूसरा इलाज ये है कि खुश्क खांसी में बकरी का ताज़ा दूध मिश्री मिलाकर मुतासरा मरीज़ को दें, तो ये भी बहुत फ़ायदेमंद है। इसी तरह आप खुश्क खांसी में रोज़ाना सुबह शाम ऊँटनी के दूध का इस्तेमाल भी बहुत मुफीद साबित होता है। अच्छा, इसी तरह चौथा इलाज इस तरह होगा कि गोंद कीकर, गोंद कतीरा, निशास्ता, रब्बुस्सफूफ हर एक को 50 ग्राम, इसी तरह कंद सफ़ेद 200 ग्राम, मगज़ बादाम, मगज़ कद्दू हर एक को 30 ग्राम। इन तमाम अज्जा को अच्छी तरह कूट लें और रोगने बादाम कूट के शामिल कर लें। दिन में 3 बार इस्तेमाल करें, तो ये भी खुश्क खांसी में बहुत ही निहायत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। इसी तरह एक अगला इलाज ये है कि मगज़ बादाम छिले हुए 12 ग्राम, बेदाना का तीरा जो है वो 12 ग्राम, रब्बुस्सफीफ, ठीक है, रब्बुस्सफूफ जिसे कहते हैं वो 3 ग्राम। तमाम चीज़ों को अच्छी तरह पीस लें और उसको सफूफ बना लें और पाव भर मिश्री अर्क गाओ ज़बान जो है वो 100 ग्राम इसमें शामिल कर लें। बवक्त ज़रूरत मरीज़ को चटाएं, इससे बहुत जल्द खुश्क खांसी में आराम आ जाएगा।